आज आइए विजय टॉय में आप सबको स्वागत है। तो आज हम क्या खेलेंगे? गाड़ी खेलेंगे। इसको आज इसमें क्या लोडिंग करेंगे? बालू। क्या लोडिंग करेंगे? बालू। तो कहते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कर दो। हाँ, इसे वो कह रहे हैं कि हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। ये गाड़ी है। भैया को दिखा रहे हो क्या? हाँ, ये देखो भैया को दिखा रहे हैं। चलो अच्छा निकालो, एक एक गाड़ी करके निकालो, सभी गाड़ी जितना आपको चलाना है। तो ये क्या है? कार है। हाँ, बोल रही है ना वो है। अब दूसरी निकालो। हाँ, ये क्या है? डम्फर है। ये डम्फर है ना? मैं लोडिंग करके ले जा रहे हैं। वाओ, ये तो बहुत अच्छी लग रही है। चलो इसको यहीं पास रख दो और दूसरी निकाल लो। जिसे भी निकाल लो। ये क्या है? ट्रैक्टर है। ये क्या है? जिसे भी है। चलो अब इसमें डंपर में बालू लोडिंग कर दो JCB से। चलो ले चलो, ले चलो। हाँ, इसे ये देखो हमारी गाड़ी जा रही है। यहाँ पास बालू के पास आ गई है ना। वाह, इसमें चलाओगे क्या तुम? आराम से चलाओ, नहीं हमारी ट्रैक्टर टूट जाएगा। वाह, बहुत बढ़िया। अब ये गए दूसरे लाने हैं JCB। ओ, ये गाड़ी बहुत पीछे भाग गई है। वाह, ये क्या है? JCB है। वाह, ये गाड़ी और आ गई है। वाह सही, इसको भी यहीं पास रोक दो। चलो अब डम्फर को लाने गए हैं। देखो छोटू भैया, ये देखो हमारा छोटू भैया आ रहा है। वाह, ये छोटू दादा से भी छोटू दादा है। ये देखो आ गए। अब ये चलाएंगे क्या? क्या चलाओगे? गाड़ी। चलो हम इसमें लोडिंग कर देते हैं बालू, है ना? इसमें बालू रख देते हैं ना। चलो हम इस JCB में बालू लोडिंग कर देते हैं। हम जितनी देर तक कर रहे हैं बालू लोडिंग, तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दो और इस छोटे से बच्चे के लिए सब्सक्राइब कर लो। लोडिंग कर रहे हो क्या? एक सेकेंड, हम लोडिंग कर देते हैं। अच्छा, इसमें हम लोडिंग कर देते हैं। अगले वाले वीडियो में हम कुछ लोडिंग किए थे और इस वाले वीडियो में हम पूरा लोडिंग कर देंगे। वाह, ये क्या है? ट्रैक्टर की टाली है ना? और इसके क्या हो गया? इसमें के जो लगाते हैं खो गया ना। चलो इसको हम हटो, एक साइड हो जाइए। इसमें क्या लोडिंग हो गया? क्या है? बालू है। क्या है? बालू। भालू नहीं। ले चलें, लोड कर दें। हाँ, ये देखो भैया कह रहे हैं और ढेर भर दें। हाँ, ये देखो छोटा बच्चा कह रहे हैं इसमें इस गाड़ी में और ढेरा सा भर दो। ये देखो हमारी JCB लोडिंग कर रही है ना? चलो चलो ये लोडिंग कर देते हैं और अच्छे से। गाड़ी को लोडिंग हो गई, थोड़ा घुमा दो, घुमा दो। बहुत बढ़िया। वाह, ये देखो छोटा बच्चा खेल रहा है। अच्छे से खेल। ओ, ये देखो यहाँ पास बालू को गिरा दिया। बस बहुत सही। अब गन उठा लो, गन उसमें से निकालो। टोकरी से राइफल निकालो। राइफल निकाल को थोड़ा सा इनको सबको मार दो। मारो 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 मारो। वाह, मारो मारो, तेजी से मारो। वाह, ये लो, सभी को भून देंगे। पर हम वीडियो को अंत कर देते हैं। तो हमारे चैनल को कह दो सब्सक्राइब कर दो। कह दो हाँ, उनके वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। हम इस तरह मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय।